मैं आप लोगों को दिखाऊं, ये अलग खाना बना रही है। वह सितारा, हाँ। वह अलग खाना बनाने लगी क्या? अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। फिर अलग आटा क्यों गूंद रही है? नीचे बन रहा है मटर पुलाव, और वो अम्मी हमारी खाती नहीं है, तो अम्मी ने बोला कि सितारा 5-6 रोटी बना दे, तो मैंने सोचा कि चलो क्यों ना बना दिया जाए, तो इसलिए मैं इतना सा आटा, ये देखो ये आटा मैं लेके बैठी गूंदने के लिए। तो अभी मैं नीचे जाऊंगी बनाने के लिए। या नाविया ही परेशान कर रही थी बहुत ज्यादा, देखो नाविया मेरे पास ही खड़ी है बल्कि, ये हट ही नहीं रही, तो इसलिए मैं आटा गूंद के जा रही थी फटाफट नीचे है नाविया? बना लूं। हाँ, कुछ पापा भी हमारे जैसे रात में चावल ज्यादा खाते नहीं है, अच्छा। इसलिए मैंने आटा गूंद लिया। अच्छा, मैं तो सोचा कि तुम अलग खाना बनाने लगी यार। अरे नहीं ना, कहाँ है, झूला वूला कहाँ सब चला गया। सब नीचे चला गया? अरे वाह। चलो ठीक है, हाँ। चलो ठीक है, जा रहा हूँ, तुम बना लो है। ठीक है, अब मैं जा रही हूँ नीचे, बाबू को पकड़ लेना थोड़ी देर। ठीक है, ठीक।